हेलो एवरीवन, दोस्तों कैसे आप सब लोग। आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे, ठीक होंगे, ठीक बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो अभी हम देख सकते हैं हम कहाँ आए हैं। नीचे तो देखो यहाँ पर छाता भी लाया है क्योंकि क्या पता बारिश भी पड़ सकती है। और जब तक इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। थूक मार के गाइस, यहाँ पर घास भी बहुत है और यहाँ पर बहुत ठंड भी है। यहाँ पर देखो अभी शाम का टाइम है दोस्तों। तो अब ये देख सकते हैं हम कहाँ पर आए हैं। पर देख सकते हो अभी थोड़ी देर के बाद मुझे लगता है बारिश पड़ेगी, जैसे कि यहाँ पर बारिश पड़ने वाली है, जैसे जहाँ तक मुझे लगता है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरी गाय। तो अभी हम ऊपर जाएंगे थोड़ा वहाँ। यहाँ पर मैच लगा हुआ है, 4 जने यहाँ पर खेल रहे हैं दोस्तों। तो ये है हमारा घर, मतलब जहाँ पर हम रहते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मोहल्ले वाले हैं और वो रहा हमारा घर, देख सकते हैं। जाएंगे, हमने ले लिया खाने के लिए जो भी कुछ लेना था। तो अभी हम जाएंगे तो इस तरफ। यहाँ पर अभी भी मैच लगा हुआ है, देख लिया। तो बस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। ये मेरे फ्रेंड्स थे, बस मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। लाइक और शेयर